नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शशंकर तिवारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एग्जाम वॉरियर्स बिगिंस। दोस्तों, आज के वीडियो में बताने वाला हूं, जैसे कि आपको पता ही है कि एसएससी 2019 का जो टाइपिंग टेस्ट था वो आपने 3 नवंबर को हुआ था। आपने इसका टेस्ट दिया था और काफ़ी टाइम से लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि इसका रिजल्ट कब आएगा। फाइनली आज है 28 फरवरी और आज के दिन इसका रिजल्ट आ चुका है। ठीक है, और शायद आपने अपना रिजल्ट चेक भी कर लिया होगा। यहाँ पर ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन को मैं आपको दिखाऊंगा और वो लिस्ट जिसमें कि कैंडिडेट्स के नेम दिए गए हैं। अभी तक के डाटा के अकॉर्डिंग कुल मिलाकर के 13,088 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। इसमें अब भगवान करे आपका भी नाम हो। अगर आपने टेस्ट दिया है तो डेफिनेटली आपका भी नाम होगा। तो फाइनली मैं इस पर डिस्कशन करने वाला हूँ कि किस तरीके से नोटिफिकेशन जारी की गई है। एक चीज़ और कि एरर परसेंटेज की बात की गई है कि जो भी आपने टाइपिंग टेस्ट दिया है तो उस टाइपिंग टेस्ट में आपका कितना एरर रहेगा, उसकी क्या परसेंटेज है, उसको कब तक आपको शोन किया जाएगा, क्योंकि अभी सिर्फ लिस्ट जारी किया गया है। इसमें कुछ भी किसी भी तरह का कोई कट ऑफ्स या फिर कितने एरर हुए ये सब कुछ भी नहीं मेंशन है। साथ में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब से होगा, ये सब कुछ डिटेल आप इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए फाइनली मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या नोटिफिकेशन जारी किया गया है एसएससी की तरफ से। तो देखिए, ये है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इनकी तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया आज, जिसमें इन्होंने बताया है कि कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 2019 एग्जामिनेशन डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट ऑफ स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट टू अपीयर इन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो इसका मतलब ये है कि इस लिस्ट में जितने भी कैंडिडेट के नेम दिए गए हैं वो सभी के सभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एलिजिबल हैं। आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अपीयर होना है। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है जिसके बारे में हम लोग यहाँ समझते हैं। तो देखिए, लिखा गया है कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हैड डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टीयर 2 ऑफ द कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन ऑन 30/9/2021। ये टीयर 2 का रिजल्ट आया था, जिसमें कुल 28,508 कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था और जो अपीयर हुए थे टाइपिंग टेस्ट में, जिसमें से डीओ के लिए कोई पोस्ट नहीं थी, ऐसा बताया गया है। ज़्यादातर जो पोस्ट थी वो JSAA के लिए थी, पीए वगैरह की। इसके बाद बात करें तो बेस्ड ऑन द कट ऑफ फिक्स्ड बाय द कमीशन इन द स्किल टेस्ट, a total of 13,088 candidates have been qualified to appear in document verification। ठीक है, तो कुल 13,088 कैंडिडेट को यहाँ पे सिलेक्शन मिला है। और इसके बाद बताएगा कि द डिटेल ऑफ द कैटेगरी वाइज कट ऑफ फिक्स्ड ऑन परसेंटेज ऑफ एरर एंड मिस्टेक्स अलाउड इन टाइपिंग टेस्ट एंड कैंडिडेट अवेलेबल अंडर। ठीक है, तो जो भी डिटेल दिए गए थे कि क्या क्राइटेरिया होनी चाहिए तभी आप टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर पाओगे, तो जो लोग भी उस क्राइटेरिया को फॉलो कर रहे थे उनमें से आपको यहाँ पर दिया गया है कि AWS के जो कैंडिडेट हैं और बाकी जो कैंडिडेट हैं उन सब की जो परसेंटेज कट ऑफ थी वो 10% थी। इसके अलावा यूआर की यहाँ पर 7% थी। तो ऐसे में देखा जाए तो AWS में कुल 2,454 स्टूडेंट यहाँ पे एलिजिबल हैं, अवेलेबल हैं। SC में 2,146 और इस तरीके से सबसे ज़्यादा OBC में 3,961 कैंडिडेट अवेलेबल हैं और यूआर में 2,385। ठीक है, तो इस तरीके से कुल 13,088 कैंडिडेट हैं जो इसमें एलिजिबल हैं और अ, कुल मिलाकर के 13,088 यानी कि 28,000 में से 13,000 कैंडिडेट को सिलेक्शन यहाँ पे मिला हुआ है, यानी कि 15,000 लोगों को टाइपिंग टेस्ट में डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। ठीक है, इसके अलावा बताया गया है कि ऑल क्वालिफाइड कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू अपीयर इन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। द शेड्यूल फॉर कंडक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन विल बी अवेलेबल ऑन द रिस्पेक्टिव वेबसाइट। ठीक है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए इन्होंने अभी से कोई डेट मेंशन नहीं किया है। इन्होंने बताया है कि उसकी रिस्पेक्टिव जो डेट्स होगी वेबसाइट पे यहाँ पे अपलोड की जाएगी, जो भी आपका रीजनल ऑफिस है। शॉर्टली बताया है, दैट मीन्स कि अभी कुछ दिनों में हो जाएगा। Shortlisted candidates may visit website the respective region office or the commission regularly। ठीक है, तो जैसे ही नोटिफिकेशन मिलता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम के लिए, हालांकि टाइम देते हैं, अच्छा खासा टाइम मिल जाएगा, तो आपको डॉक्यूमेंट बनाने की भी कोई ऐसी कुछ भी जल्दीबाजी नहीं रहेगी। और फाइनली इसमें किस किस डॉक्यूमेंट की नीड होगी उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ,
अभी 1-2 दिन में मैं उस वीडियो को लेकर के आऊँगा। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर करना। आपके डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होगी उन प्रॉब्लम को मैं सॉर्ट आउट करूँगा, और अगर किसी भी तरह की दिक्कत होती है आप मुझे बता सकते हैं। किस तरीके से कौन सा डॉक्यूमेंट बनेगा, उन सारी चीज़ों की गाइडलाइंस यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो डॉक्यूमेंट वाली वीडियो आप जरूर देखना। ठीक है, इसके बाद बताया गया यहाँ पर कि the above said list are purely provisional and subject to the candidate fulfilling the eligibility conditions prescribed the respective post and notice of the examination। तो कुल मिलाकर के दिया गया कि जो भी आपने फोटोग्राफ्स लगाए, सिग्नेचर लगाए, हैंड राइटिंग, ये सब कुछ मैच करना जाना चाहिए, ये सब कुछ चेक किया जाएगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर। ठीक है, डिटेल्स ऑफ एरर परसेंटेज ऑफ द कैंडिडेट इन टाइपिंग टेस्ट विल बी अपलोडेड। तो जो भी आपका एरर परसेंटेज है वो 9 मार्च को अपलोड कर दिया जाएगा, या आपने जो टेस्ट दिया उसमें आपका कितना परसेंट एरर रहा था। ठीक है, जो कि 9 से लेकर 31 मार्च तक यहाँ पे अपलोडेड रहेगा अंडर सेक्रेटरी। तो यहाँ पर ये पब्लिश हुआ है आज 28 फरवरी 2022 को। ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन था। अब ये सारे डिटेल्स तो आपको पता ही चल गया होगा। फाइनली अब देखना ये है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो कट ऑफ होगी वो कितना इंक्रीज करेगी। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा रहता है, और कब से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो सब कुछ भी आपको जानना होगा। तो ये डिटेल्स थी जो मैंने आपको यहाँ पे इन्फॉर्म किया। फाइनली जिन लोगों का भी इसमें सिलेक्शन हो चुका है, कॉन्ग्रेचुलेशन टू यू। डॉक्यूमेंट की अच्छे से तैयारी करो, और डॉक्यूमेंट के लिए मैं अलग से वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं बताऊंगा कि CHSL 2019 में किस किस डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, और वो सारे डॉक्यूमेंट आपको प्रिपेयर करके रखने हैं। और आपका अलग से कोई क्वेरी हो तो ज़रूर मुझे आप मैसेज करिए, नोटिफिकेशन दीजिए। तब तक आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। ठीक है, ताकि आगे आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो भी आपके नोटिफिकेशन में मिलते रहे। साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि जो मेरी वीडियोज आए आप उसको अच्छी तरीके से देख सके, उसे का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ठीक है, तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें। हालांकि सही ढंग से लिख नहीं पा रहा हूँ। ओके, तो चलिए अभी के लिए इतना ही रखते हैं। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।